हेलो फ्रेंड, वेलकम टू एच एम टेक यूट्यूब चैनल। ये डी जो का एक ईयरबड्स है जो वाटर डैमेज हुआ है। कस्टमर का कहना है पानी में गिर गया था, उसके बाद से ये ऑन नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर वाटर डैमेज का कंडीशन भी इसमें दिख रहा है। तो चलिए देख लेते हैं इस बड्स को कैसे सही किया जाता है। ये अंदर से लॉक है, देखिए। ये 2 लॉक गया, यहाँ पर 1 लॉक मिलेगा आपको। ये 3। अब इसको हम खोल सकते हैं। ये लो भाई, आ गया हाथ में हमारा ईयरबड्स। बैटरी में हवा चला गया है, इससे कोई दिक्कत हमें है ही नहीं। और सीसी कनेक्टर का कंडीशन आप देख सकते हैं, इसमें भी वाटर डैमेज की वजह से शॉर्ट हो गया है। बट उससे पहले हम इसको रिमूव कर देते हैं यहाँ से। ये दोनों मैग्नेट है जो बड्स को सेपरेट करने के लिए रहता है, कनेक्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली। अब देखिए, यहाँ पर तो कोई दिक्कत हमें देखने के लिए नहीं मिल रहा है। बोर्ड में वैसा कोई शॉर्ट सर्किट तो देखने के लिए नहीं मिल रहा है, बट यहाँ पर सीसी कनेक्टर का यहाँ पर शॉर्ट दिखा रहा है। सबसे पहले हम इसका बैटरी रिमूव कर देते हैं यहाँ से। अब कनेक्टर को थोड़ा सा क्लीन करना पड़ेगा। ये देखिए, ये क्लीन हो गया। अंदर के साइड में दिक्कत है, अंदर यहाँ पर पानी जाने के वजह से कार्बन जैसा जम जाता है। तो इसको हमें सबसे पहले क्लीन करना पड़ेगा, नहीं तो जैसे हम चार्जिंग में लगाएंगे तो ये दूसरा कोई प्रॉब्लम इसमें दिखाई देगा। देखिए, सीसी कनेक्टर तो हो गया। अब बोर्ड को एक बार हम क्लीन कर लेते हैं। अभी इसको ब्लोअर से सुखाने का है। सुखाने के बाद हम चेक करेंगे दूसरा फॉल्ट इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा। ईआर को 2 पे रखें और हीटिंग 3.8 पे रखें, क्योंकि वाटर डैमेज है तो हीट इसमें ज़्यादा जनरेट करना पड़ता है। ये बोर्ड हमारा सूख चुका है। अगर इसका कंडीशन आप देख सकते हैं, वाटर डैमेज होने की वजह से ये कॉइल का पॉइंट वगैरह सब ब्लैक कलर में आ गया है। और ये देखिए कनेक्टर का हाल, देखते हैं इसके अंदर। ये देखिए मिट्टी। दोबारा सीसी कनेक्टर को एक बार क्लीन कर लेते हैं।
बैटरी को हम थोड़ा सा हीट देते हैं। बैटरी हमारा बराबर दिखा रहा है, इसमें चार्जिंग तो है, और थोड़ा बहुत हम इसको अप कर लेते हैं क्योंकि ये डाउन कंडीशन में है। वाटर डैमेज होने की वजह से बैटरी का जो चार्जिंग है वो उतर जाता है, शॉर्ट सर्किट होने की वजह से। इसमें आपको आउटपुट रखना है मशीन का, डीसी मशीन का आउटपुट आपको 0.41 पे रखना है, और मैक्सिमम 0.5 पे ये चार्जिंग जाना चाहिए, उसके बाद ही आप इसको रिमूव कर देना। किसी भी बैटरी का कैपेसिटी जितना रहता है आपको उतना ही यूज़ करना है, ज़्यादा करेंगे तो बैटरी हीट होगा और शॉर्ट सर्किट हो जाएगा बैटरी के अंदर। यहाँ पर हम वापस बैटरी को लगा के देखेंगे कि क्या कंडीशन दिखा रहा है इसमें। ठीक है, तो लग गया भाई बैटरी हमारा, और यहाँ पर ये लाइट रहता है एलईडी, जो कि चार्जिंग या फिर इसको ऑन ऑफ करने पे ये लाइट जलता है। तो चलिए देख लेते हैं। ये देखिए चार्जिंग हमारा हो रहा है। एक्चुअली इसका जो प्रॉब्लम हुआ था वो चार्जिंग कनेक्टर का शॉर्ट सर्किट के वजह से हुआ था। चार्जिंग कनेक्टर में पानी जाने से ये शॉर्ट सर्किट इसके हमें देखने के लिए मिला है। अगर वहाँ पर शॉर्ट नहीं होता तो यहाँ पर आपको ये देखिए ब्लैक कलर का ये जो रजिस्टर रहता है, ये दोनों में से कोई एक शॉर्ट हो जाता है। अगर ये दोनों भी शॉर्ट नहीं हुआ तो आपका मेन आईसी से इफेक्ट पड़ेगा। थोड़ा टाइम इसको चार्जिंग कर लेते हैं, उसके बाद हम इसको ऑन करके देखेंगे ये ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ठीक है, इसको ऐसे छोड़ देते हैं थोड़ा टाइम। अब बारी इसका है, इसको देखते हैं। यहाँ पर देखिए वाटर डैमेज होने की वजह से क्या हालत हो गया इसका, मदर एंड सिस्टर दोनों एक हो गया। चलिए इसको थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं और देखते हैं कि ये सही है या नहीं। इसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस इसको क्लीन कर लेना है। ये आप देख सकते हैं वाटर डैमेज होने की वजह से इसमें कितना कचरा भर गया है, देखिए। ये देखिए ये हो गया क्लीन। थोड़ा सा थिनर लेके इसको क्लीन कर देना यहाँ से। अगर इसके अंदर पानी चला गया तो हमें इसको खोलना पड़ेगा, खोल के इसको क्लीन करना पड़ेगा क्योंकि इसके अंदर भी मदरबोर्ड रहता है। लो भाई, ये दोनों हमारा तो क्लीन हो चुका है। अब बस इसमें चार्जिंग में लगा के देखना है कि चार्जिंग पकड़ रहा है कि नहीं। नहीं तो खोल के इसका भी जो बैटरी है वो हमें क्लीन करना पड़ेगा और बैटरी को हीट देके वापस से इसको जनरेट करके चालू करना पड़ेगा। तो सबसे पहला काम हमारा वही है कि हम देखें पहले। ये देखिए दोस्तों, चार्जिंग इसमें शो कर रहा है। मैं इसको आधा घंटा ऐसे छोड़ देता हूँ, उसके बाद हम चेक करेंगे कि ये ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि बैटरी इसका दोनों साइड का डेड हो चुका है। अगर इस पर चार्जिंग रिकवर हो जाता है तो सही है, नहीं तो हमें इसको खोल के इसका अंदर का जो बैटरी है उसको हमें
शॉर्ट देके वापस से जनरेट करना पड़ेगा। हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक अगेन। चलिए देख लेते हैं इसमें क्या चार्जिंग तो इसमें हो रहा है दोनों में। यहाँ पर देखते हैं और यहाँ पर ये तो चार्जिंग दिखा रहा है। देखिए मैं अगर इसको रिमूव करता हूँ, ये देखिए चार्जिंग शो कर रहा है। ये देखिए लाइट ग्रीन हो रहा है। ये वाला देख लेते हैं। इसमें कोई हरकत नहीं दिखा रहा है। चलिए एक बार ऑन करके देखते हैं इसको। चलिए अब देखते हैं। ये मेरा दूसरा मोबाइल है और जो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो दूसरा है। यहाँ पर मैंने ब्लूटूथ इसका ऑन कर दिया है, पता है शायद। चलिए अब एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं। ये देखिए आ गया DI जो गो बर्ड्स डी। चलिए इसको कनेक्ट करके देखते हैं। ऑलवेज एक्सेस पे और पेयर पे क्लिक करना है हमें। यहाँ पर देखिए इसमें 40% चार्जिंग दिखा रहा है। अब देख सकते हैं 40% चार्जिंग और ये कनेक्ट हो चुका है। मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ। मेरा फ़ोटो देख के डर मत जाना, क्योंकि मैं मर नहीं गया हूँ। मुझे सर्दी हुआ था, इसके लिए मैं नाक में टिश्यू डाल के रखा था। चलिए कनेक्टेड है क्या? हाँ कनेक्टेड है अभी भी। अब कुछ प्ले करके देखता हूँ। साउंड ये वाला जो अभी अभी मैंने अपलोड किया। चलिए साउंड तो बराबर आ रहा है। ये सुनिए, बराबर इसमें तो आ रहा है भाई। अब दूसरा वाले का नंबर है। अच्छा सिंगल पे एक बार चार्जिंग में लगा के देखता हूँ मैं। ये वाला तो ऑन नहीं दिखा रहा है। हाँ ये तो ऑन है, ये देखिए बराबर। एक तो मेरा चालू है, दूसरा हाँ भाई दोनों चालू है। ये सुनिए, ये दोनों हमारा एक लेफ़्ट और एक राइट का है। ये भी चल रहा है, ये भी चल रहा है। आप दोनों साइड में आवाज़ सुन सकते हैं। ये लेफ़्ट का है और ये मेरे हाथ में राइट वाला है। ये देखिए ये बंद हो गया। अब ये रिमूव करते हैं। इधर है भाई, ये लो भाई कनेक्ट हो चुका ऑटोमेटिकली। तो एक बार वॉल्यूम देख लेते हैं। वॉल्यूम कम है इसका। ये सुनिए, दोनों पैड दोनों साइड का हमारा ओके हो चुका है। अब इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिए कनेक्टेड है, अभी छोड़ देगा। ये देखिए छोड़ दिया। ठीक है भाई। तो इन शॉर्ट दोस्तों ये वाटर डैमेज होने की वजह से जो बैटरी इसका, तीनों बैटरी डेड हो चुका था और चार्जिंग कनेक्टर इसका शॉर्ट हो चुका था, जिसके वजह से ये ऑन नहीं हो रहा था। कस्टमर मेरे पास लेके आया। अभी देखिए चार्जिंग हो रहा है। मैं इसको अभी रिमूव कर देता हूँ और बैटरी को ठीक से पैक करने के बाद मुझे इसको चार्जिंग में लगाना पड़ेगा। यहाँ पर ये ग्लो इसका रिमूव हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं। मैं जैसे ही इसका ढक्कन लगाऊंगा ये अपने आप बैठ जाएगा। इस साइड में आपको पहले चार्जिंग कनेक्टर को ऐसे नीचे पुश करना है और ये आ जा भाई, आ गया। देखिए चार्जिंग कनेक्टर बराबर बैठ गया। अभी यहाँ पर इसमें टोटल 3 लॉक रहता है। एक यहाँ पर है, दो दोनों साइड में है। तो तीनों लॉक अगर परफेक्ट बैठेगा तो आपका इसमें कोई भी दिक्कत आएगा नहीं तो फिर बाद में दूसरा दिक्कत आ सकता है। देखिए ये मैंने इसका रबर रिमूव किया था, तो ये मैंने लगा दिया दोनों रबर और अब इसमें लगा देते हैं। ये हो गया भाई। अब देखते हैं यहाँ पर ये जो हल्का सा पॉइंट दिख रहा है, यहाँ पर से आपको लाइट दिखना चाहिए। ये देखिए चार्जिंग हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी को अच्छा लगा रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में।